जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आपने प्रीवियस वीडियो सब कुछ देख ली होंगी कि मैं किस तरह आपको एक लोगों के ऊपर मैंने कुछ क्लासें बनाई हुई थी, मुकम्मल ए टू जेड क्लासें बताई थी हुई थी कि मैंने लोगों को किस तरह पंच किया है और किस तरह हम उसको कंप्लीट किया है कि एक लोगों का साइज़ और उसकी रोटेशन वगैरह, उसकी साइज़ वगैरह सब कुछ मैंने आपको उस पिछली वीडियो में सब कुछ बताया था। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखेगा। तो हम इस वीडियो में हम एक मुकम्मल डिज़ाइन की क्रिएशन करके दिखाएंगे कि किस तरह एक डिज़ाइन की हम कंप्लीट क्रिएशन करते हैं। तो वीडियो के साथ जुड़े रहेगा इंशाल्लाह। हम अब आपको मुकम्मल वीडियो बताएंगे कि टोटल की सॉरी हम क्रिएशन किस तरह कर सकते हैं, वो बिल्कुल आसान तरीके से मुख्तलिफ डिज़ाइनों को उठाकर हमने अपनी खुद एक डिज़ाइन तैयार करना होता है। तो वो आपको मुकम्मल क्रिएशन बताएंगे, तो इस वीडियो के साथ जुड़े रहेगा। तो अभी मैं कुछ डिज़ाइन ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, वो अच्छा फिगर सा मिल जाए तो ताकि हम अच्छा डिज़ाइन बना सकें। फिगर ढूंढने की देर है, बाकी अगर फिगर मिल जाए तो फ़ौरन डिज़ाइन क्रिएट हो जाता है, मतलब कि हम क्रिएशन कर सकते हैं। उसकी ट्रैवलिंग वगैरह, उसकी सेटिंग वगैरह, उसकी स्टिच वगैरह को देखना पड़ता है कि डिज़ाइन मशीन के चलने के मुताबिक है या नहीं है। तो अभी मैं ये ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ स्टिच की कुछ अच्छा सा फिगर मुझे मिल जाए। इंशाल्लाह आपके साथ इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक लाजमी देखेगा। अभी फ़िलहाल स्टॉप करता हूँ, तो जैसे कोई डिज़ाइन मिलता है तो आपको आगे स्टार्ट करता हूँ।
तो दोस्तों ये मैं देखे अभी फिलहाल मैं डिज़ाइन ढूंढ रहा हूँ, तो अच्छा कोई डिज़ाइन मुझे मिल जाए, मैं आपको पट्टी वगैरह या कुछ फिगर अच्छा सा फिगर या कोई फैंसी चीज़ या कोई बेल वगैरह, तो आप हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहेगा, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी 10-12 मिनट की। तो अभी फ़िलहाल ये आपको सामने में देख रहे हैं कि किस तरह वीडियो को पंच करना है, क्या करना है, क्या कुछ टेक्निक होती है इस वीडियो के अंदर, मैं सबको बताऊंगा। अभी फ़िलहाल मैं इसको देख रहा हूँ कि किस तरह ये डिज़ाइन बनता है, क्या फिगर में मिलता है, फिर उसके बाद हम क्रिएशन स्टार्ट करेंगे। ये भी तकरीबन कुछ पार्ट में वीडियो आएगी क्रिएशन की, 1.5 घंटे की क्लास होगी, तकरीबन कंप्लीट वीडियो आपने देखनी है, इसके अलावा कोई हल नहीं है। इंशाल्लाह हम एक सीरीज़ लेके चल रहे हैं, काफ़ी वीडियो यूट्यूब पे चैनल पे अपलोड हो चुकी है, अभी बाकी भी रहेंगी, कुछ हम अपलोड करते रहेंगे, आप वीडियो के साथ जुड़े रहिए, इंशाल्लाह आपको कंप्लीट गाइड करेंगे। तो आपके सामने हम ये देख रहे हैं कि किस तरह हम ये फिगर ढूंढ रहे हैं, तो इंशाल्लाह आपको भी ये सिखाएंगे। तो आपको वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक लाजमी देखना है, क्योंकि सीखने के बगैर, प्रैक्टिस करने के बाद कुछ काम नहीं आता। अब फिलहाल स्टॉप लगाते हैं। जी दोस्तों, ये देख सकते हैं कि हमने कुछ इसमें सेटिंग वगैरह की हुई थी, हमें कोई डिज़ाइन अभी फ़िलहाल कोई पसंद नहीं आ रहा, अच्छा सा फिगर हम ढूंढ के फिर आपको बताएंगे किस तरह इसकी सेटिंग वगैरह करनी होती है, क्रिएशन वगैरह करनी होती है। तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक लाजमी देखिए। मुझे कुछ ये अच्छा सा फिगर लग रहा है, तो इसमें से कुछ मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, अगर मुझे अच्छा लगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो वीडियो को आज शुरू से लेकर अंत तक लाजमी देखेगा, इसके बगैर कोई हल नहीं है, कोई इसका सिलसिला नहीं है। तो इंशाल्लाह दोस्तों अगर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अभी फिलहाल स्टॉप लगाएगा तो काफ़ी बड़ी लंबी वीडियो होगी है, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।